मिस्टर बीरबल, आपको कोई फोन किया है। कृपया करके जल्द से जल्द अपना फोन उठाएं। हेलो मिस्टर बीरबल, प्लीज पिक अप द फोन। बीरबल जी, आपका फोन तब से बज रहा है। कोई आपसे जरूरी बात करना चाहता है। प्लीज बात को समझिए और अपना फोन उठाइए। मिस्टर बीरबल, आपको कोई दिल से याद किया है। आपका फोन काफी देर से बज रहा है। कृपया करके अपना टाइम निकाल के जल्द से जल्द अपना फोन उठाए।